हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका संतोष जायसवाल ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। तो बात करने वाले हैं कास्कोपिन पीडियाट्रिक सस्पेंशन के बारे में। कास्कोपिन पीडियाट्रिक सस्पेंशन बायोलॉजिकल ई लिमिटेड कंपनी द्वारा मैन्युफैक्चरिंग किया गया है। इसका उपयोग हम रिलीफ ऑफ कफ खांसी में यूज किया जाता है। कास्कोपिन का डोज की बात करें तो 1 से 3 साल बच्चों को 1.25 ml से 2.5 ml 2 से 3 टाइम्स दिन में दे सकते हैं। 3 से 12 साल बच्चों को 3.75 ml से लेके 5 ml 2 से 3 टाइम्स दिन में दे सकते हैं। कास्कोपिन पीडियाट्रिक सस्पेंशन को यूज करने से पहले किसी डॉक्टर फार्मासिस्ट से सलाह जरूर लें। वीडियो आपको अच्छी लगे तो लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें। थैंक यू।